औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सुबहानल्लाहि व बिहम्दी सुबहानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दी अस्तगफिरुल्लाह। इन कलमात को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें दुनिया और आखिरत की कामयाबी के लिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ठीक है, अल्लाह पाक सबको खुश रखें, आबाद रखें, आमीन सुम्मा आमीन। दोस्तों 9 बच्चे टॉप क्वालिटी के, उनके माँ बाप की भी वीडियो साथ, और सब प्योर हैं, रिजल्टेड हैं, 100% गारंटीड हैं। ठीक है, ये शौक कर लें कमगर और टेडी ज़्यादा बच्चे हैं, 2 कमगर बच्चे हैं, 9 बच्चे हैं दोस्तों, और 9 बच्चे इकट्ठे देने हैं। 0308 4777737 कॉल या व्हाट्सएप लोकेशन लाहौर कार्गो ऑल पाकिस्तान। हड्डी जोड़ पर कुंदे सब के परफेक्ट हैं, और माशाल्लाह जितनी तारीफ़ कीजिए उतनी ही कम है। ये सामने आप बड़े परिंदों का शौक़ करें, कितने ज़बरदस्त क्वालिटी के हैं, ये आप गिनती भी कर लें। ये लेफ़्ट पर एक पहला बच्चा है, उसके बाद वो पीछे एक जाल, ये सामने आता तो मैं आपको दिखाता हूँ, वो जाली के साथ लगा हुआ है, ये आ गया सामने, ये कमगर है बच्चा। ठीक है, सब प्योर हैं, रिजल्टेड हैं, 2 हो गए। और शौक़ करें माशाल्लाह, कितने खूबसूरत भी बहुत हैं। और ये आगे 3 बच्चे इकट्ठे, टोटल 5 हो गए, 6 और ये भी 7 8 और ये वाला 9। ठीक है, ये वीडियो काट कर जैसे आपको ये मैंने दिखाया, ये एक बच्चे की नोक पर थोड़ा सा जहरबाद है, लेकिन वो ठीक हो गया हुआ है, दाना वगैरह खाता है, फ़र्स्ट क्लास फिट है, हेल्दी है। ये सामने आपके जितने पट्ठे हैं उतनी पट्टियाँ भी हैं। ठीक है, चाहे आप इनको जोड़ों में डालें या परवाज़ में डालें, इंशाल्लाह ताला किसी भी दोस्त को मायूसी नहीं होगी। ठीक है, हड्डी जोड़ पर कुंदे के सब परफेक्ट हैं। ओके दोस्तों, अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफ़िज़।